इंजन में जो टाइमिंग चेन है वो बहुत ही ज़्यादा वर्किंग पार्ट है, जो कि क्रैंक से लेके हेड तक यहीं पे आप देख सकते हो पूरे इंजन को घुमाती है। वो अगर ख़राब हो जाती है गाड़ी में तो अलग अलग तरह तरह की टाइमिंग चेन की कड़ी जो है वो लूज़ हो जाती है, उसकी वजह से टाइमिंग चेन साउंड करने लगती है। तो ये जब भी हम टाइमिंग चेन को चेंज करें तब यहीं पे आप देख सकते हो ये जो रोलर है उसको भी हमें चेंज करना पड़ता है। और यहीं पे फ्रंट साइड हेड में जो बारी है उसको ओपन करके यहीं से आप पता भी कर सकते हो कि टाइमिंग चेन की कंडीशन किस तरह है। यहीं पे आप देख सकते हो ये जो लूज़ हो गई है टाइमिंग चेन यहीं से तो ये जो टाइमिंग चेन है वो ख़राब हो गई है, उसको तो हम चेंज करने वाले ही है, बट इसके साथ हमें ये जो रोलर वगैरह है तो यहीं पे आप देख सकते हो रोलर पूरा कट गया है। ये छोटा रोलर है और यहीं पे आप देख सकते हो ये बड़ा रोलर है, इसको भी हमें टाइमिंग चेन के साथ साथ चेंज करना है। और तीसरा ये जो पुश रोड रबर है यहीं पे इसको भी हमें चेंज करना है। तो अगर आपकी बाइक में भी टाइमिंग चेन का आवाज़ आ रहा है तो ये इस तरह